सब्सक्राइब कीजिए एमएन डिवर चैनल को और बजाइए उस घंटे को ताकि आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देख पाएं। तो दोस्तों फिर से एक बार स्वागत है एमएन डिवर में। और भाई AMD की तो 20K के नीचे का जो गेमिंग पीसी है वो हो चुका है। आपको बता देता हूँ इंटेल का भी क्या आप 20,000 के नीचे गेमिंग बिल्ड बना सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक्चुअली बिल्ड डिटेल्स। अगले वीडियो में बताऊंगा कैसे एक कंप्यूटर असेंबल करना है सेमी पीसी, और उसके भी अगले वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा परफॉर्मेंस, बेंचमार्किंग्स एक्सेट्रा। तो जो भी है दोस्तों पूरी लास्ट तक देखिए वीडियो को। और मेरा नाम है मल्हार, आप लोग देख रहे हैं एमएन डिवर। तो चलिए टूट पड़ते हैं। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात आती है वो है कि इंटेल का आप जानते होंगे प्रोसेसर्स की प्राइस भी थोड़ा हाई होती है। तो एक्चुअली हम लोग प्रोसेसर क्या सिलेक्ट करेंगे। तो भाई इस बिल्ड के लिए मैंने चूज़ किया है इंटेल पेंटियम, जो कि 6th जनरेशन पेंटियम प्रोसेसर्स है। और ये एक्चुअली इसका मॉडल नंबर है G4400, जो आपको आसानी से मिल जाती है कुछ 5,000 रुपये के अंदर। अभी करंट प्राइस थोड़ा लो है, लेकिन आप जरूर चेक करें, लिंक सारी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और तो ये प्रोसेसर एक्चुअली इतनी खास तो है नहीं, लेकिन क्या क्या फीचर्स इसमें मिलती है। 2 कोर्स 2 थ्रेड्स, इंटेल स्मार्ट कैश टेक्नोलॉजी, इंटेल क्विक सिंक वीडियो टेक्नोलॉजी, सपोर्ट्स डुअल चैनल वीडियो फ्रॉम मेमोरी, 3 years वारंटी। मैं आपको बताऊंगा 17,000 के अंदर मैं समाप्त कर दूंगा, 16-17,000 के अंदर। उसके बाद आप चाहे तो इसमें कुछ भी ग्राफिक्स कार्ड पेयर कर सकते हैं, ऑप्शंस तो मैं दे दूंगा, और फैंसी कैसे खरीद सकते हैं। तो जो भी हो, प्रोसेसर की बात गई, अब आते हैं मदरबोर्ड में। तो एक्चुअली मदरबोर्ड में मैं सिलेक्ट किया हूँ MSI का H110M Pro DH Plus, बहुत बड़ा नाम है। तो ये है वो मदरबोर्ड। और एक्चुअली इस मदरबोर्ड में इसका एकदम सिमिलर प्राइस में आपको मिलेगा एक गीगाबाइट का मदरबोर्ड, जो कि सेम है 6th जनरेशन LGA 1151 सॉकेट सपोर्ट करती है। तो एक्चुअली ये मदरबोर्ड में इसलिए लिया गीगाबाइट को छोड़ के, क्योंकि आपके हमेशा की ब्रांडिंग मिल जाती है, थोड़ी बहुत LED रिग्स आपको मिलती है, थोड़ा बहुत LED स्ट्रिप जैसा, जो कि आप सॉफ्टवेयर से कंट्रोल कर सकते हैं। और जो खास सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात है वो है आपको इधर 4K का सपोर्ट मिलता है। मतलब आपको एक HDMI पोर्ट भी मिल जाता है भाई, इसमें आप HDMI मॉनिटर्स कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये एक्चुअली डुअल चैनल मेमोरी सपोर्ट करता है, DDR4। तो ये गया मदरबोर्ड। और अब आ जाते हैं रैम की बात। तो रैम के लिए मैंने बस एक स्टिक चूज़ किया है क्रूशियल का 4 GB की डिम, जो कि क्लॉक्ड है 2133 मेगाहर्ट्ज़ में। तो एक्चुअली मैं एक स्टिक इसलिए चूज़ किया क्योंकि फ्यूचर में चाहे तो आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं और एक स्टिक में, और इसको रन करा सकते हैं 8GB की डुअल चैनल। तो एक्चुअली हाई कॉन्फ़िगरेशन है। ग्राफिक्स कार्ड मैं अभी कुछ सिलेक्ट नहीं किया हूँ, तो इसलिए मैंने बोला कि मैं इस बिल को 16,000 के अंदर समाप्त कर दूँगा। उसके बाद चाहे आप जो भी मन है आपका ग्राफिक्स कार्ड इससे सब पेयर कर सकते हैं। और थोड़ा आपको बजट थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप इसके साथ 1050 Ti कंबाइन करें तो एक्चुअली आपको बहुत हाई एंड गेमिंग पीसी बन जाएगा। लेकिन अभी आपको इस प्रोसेसर के साथ इंटेल की 510 की जो HD ग्राफिक्स है वो मिलती है, तो थोड़ी बहुत छोटी मोटी गेम आप खेल सकेंगे। तो एक्चुअली मैं आपको ये बिल्ड करके भी दिखाऊंगा, गेमिंग बेंचमार्क्स परफॉर्मेंस सब कुछ बताऊंगा अगले वीडियो में। तो एक्चुअली अब आते हैं जो SMPS एक्सेट्रा में। तो SMPS के लिए मैंने वही चूज़ किया है आईबॉल का 450 वाट्स का, क्योंकि इसमें आपको उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगी। ये है सम 65 वाट TDP की, मुझे दिख नहीं रही है, लेकिन मुझे वही लगता है ये होगा 65 वाट TDP की, जो कि, और मैं तो इसको ओवरक्लॉक भी नहीं करने वाला हूँ। तो काफ़ी अच्छा है, ये आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर देगी। और स्टोरेज के लिए WD Blue 320 GB मैंने चूज़ किया है, आप कुछ भी कर सकते हैं। आपको PSU मिलता है 795 रुपीज़ में। ये मदरबोर्ड मिल जाता है आपको कुछ 4,500 रुपये के अंदर। मैं ये ख़रीदा हूँ 4190 रुपीज़ में, अभी ऑफ चल रही है थोड़ी बहुत।
और ये रैम आपको मिल जाती है कुछ 3000 रुपये के अंदर। तो एक्चुअली केस या कैबिनेट के लिए मैं एंटर की बहुत एक आम सी कैबिनेट भी चूज़ किया हूँ। आपको अगर थोड़ी बहुत आपके बजट ज़्यादा है तो आप ज़रूर फैंसी गैजेट्स के लिए जा सकते हैं। गेमिंग बिल बना रहे हैं तो थोड़ी बहुत लुक्स होना चाहिए। मदरबोर्ड में भी आपको LED का थोड़ा बहुत स्विच मिल जाता है 8GB, जो कि आप कंट्रोल कर सकते हैं। 8GB तो नहीं है, रेड LED है, तो एक्चुअली आप उसकी डिज़ाइंस को कंट्रोल कर सकते हैं सॉफ्टवेयर से। इसके लिए आपको एक विंडो वाला मतलब कैबिनेट चाहिए होगा, हम तो भाई दिखाएंगे कैसे। जो पूरी टोटल प्राइस मिला के हो रहा है वो है 1500-495 अभी के अनुसार। तो मैं इसको मान लेता हूँ 15,500 ही मान लेता हूँ इसको अभी में। तो एक्चुअली 15,500 16,000 ही राउंड अप करके मान लेता हूँ। 16,000 के अंदर ये बिल आपकी समाप्त हो जा रही है भाई। अगर आप इसके साथ ग्राफिक्स कार्ड कंबाइन करना चाहते हो तो आपको थोड़ी बहुत अपनी प्राइस जो है बढ़ानी पड़ेगी, सम 25,000 30,000 तक, जिससे कि आप 1050 Ti GeForce GTX 1050 Ti इसके साथ पेयर कर सकें। तो तब एक्चुअली ये एक काफ़ी पावरफुल गेमिंग पीसी बन सकता है। तो भाई आज के लिए इतना ही, और नेक्स्ट हफ्ते अभी तो कॉलेज भी स्टार्ट होने वाली है, तो एक्चुअली हफ्ते में भी हो सकेगा कि क्या नहीं, मुझे अभी बिल्कुल नहीं पता। तो महीने भी हो सकता है, एक महीने में एक वीडियो ऐसा भी हो सकता है, एक हफ्ते में एक वीडियो वो भी हो सकता है। तो एक्चुअली ट्यून्ड इन रहे, जिससे कि आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहे। एफबी में अगर आप हमको अभी भी फॉलो नहीं करते हैं तो ज़रूर कर लीजिए, facebook.com/malharendeavor। तो या आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीक या मंथ मुझे बिल्कुल नहीं पता भाई, सॉरी फॉर दैट, बट नेक्स्ट जो मेरा अपलोड होगा उधर होगा, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे एक पीसी असेंबल करना है। एक्चुअली क्या है, हार्ड है, इजी है या क्या है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। और आज के लिए इतना ही, बाय।